हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग और एक टॉपिक में आएंगे। ये हम लोग का ड्राई वेपर कंप्रेशन सिस्टम में देर आर नंबर ऑफ साइकिल्स आर देर। द फर्स्ट साइकिल इज ड्राई एट द एंड ऑफ द कंप्रेशन। सो नाउ वी विल डू द न्यूमेरिकल ऑन द ड्राई एट द एंड ऑफ द कंप्रेशन। नाउ हियर द न्यूमेरिकल इज देर ऑलरेडी इन ऑनलाइन क्लास वी डिस्कस्ड हाउ वी विल फाइंड आउट द ड्राई एट द एंड ऑफ द कंप्रेशन। So now we will find out the COP of the system when it will be dry at the end of the compression. So now we will read the numerical and then we will do. So an ammonia refrigerant works between the temperature minus 10 degrees to 30 degrees. If the vapor is dry at the end of the compression, find the COP. So here we will see the given the data for the 30 degrees minus 10 degrees. So HF they given, HG they given, latent heat means HFG, and then liquid SF, and then SG they given the data here. So by using of this data we will find the COP of the system. So let us, we will write as usual as given data. We will write solution. So given data is, there is T1 that is minus 10 degrees 273, that is 263 Kelvin, right? T2 that is 30 degrees 273, that is 303 Kelvin. So here like this. Now we will first of all draw the diagram of TS and pH diagram. So now I will draw the TS and pH diagram. So I will draw the TS and pH diagram. So it is in a TS, it is in a pH, right? Suppose if we see the diagram, at the compression, at the end of the compression is dry. End of the compression is dry. After that condensation, after that expansion, after that evaporation, right? 1, 2, 3, 4, right? Same as well as here also. First one, compression, next and condensation, next one hamara expansion, next one hamara so ye thoda sa figure hamara inclined mein rahega, ye thoda hamara inclined mein rahega, right? Ye 1, 2, 3, 4, right? So ye 1 ye hamara H2 है, H1 इट इज HF3 इज इक्वल टू H3, राइट? द करस्पॉन्डिंग आर P1 इज इक्वल टू P4, करस्पॉन्डिंग इज P2 इज इक्वल टू P3. द करस्पॉन्डिंग वैल्यूज T1 इज इक्वल टू T4, दैट इज 263 केल्विन. द करस्पॉन्डिंग टेम्परेचर प्रेशर्स आर लाइक दिस, सॉरी टेम्परेचर इज लाइक दिस, T3 एंड T2 इज इक्वल टू 303 Kelvin, right? 303 Kelvin. So now we will do the numerical. So this is the portion. So here the figure is like this. Suppose 1, 2, right? Here the figure is like this. Okay. So now we will do the numerical. So here we will see S1 is equal to S2. This is a compression process. It is a condensation. It is an expansion. It is an evaporation. Let's print. Here it is an evaporation. So now we will find out the values. So here to find the first case, we know that entropy at point 1, we know that
एंट्रोपी एट पॉइंट वन एंट्रोपी एट पॉइंट वन, व्हाट इज दैट पॉइंट वन? हमारा एस वन इज इक्वल टू एस टू, एस वन इज इक्वल टू एस टू. सो नो व्हाट वी विल डू, एस वन इज इक्वल टू एस टू, सो देन एस वन इज इक्वल टू एस एफ वन प्लस एक्स वन प्लस एच एफ जी वन बाय टी वन. दिस इज द फार्मूला टू फाइंड आउट द एक्स वन. You will find out the x1. So if you put the values SF1, if you go check SF1, it is a T1, right? It is an T2 or T3. T1 SF1 is 0.5443. So put the value 0.5443 plus x1 is unknown. So HFG1, what is HFG1? It is an HFG. What is HFG1? 1297.68. So x1 is equal to 12 into 1297.68 by हमारा T1 is equal to कितना है? 263 Kelvin. So by 263 Kelvin. So 263. So what is the value? It will comes around 120 1297 point. हमारा करेंगे तो हमारा वैल्यू कितना होगा? 1297 बाय 263, इट इज इक्वल टू 4.9314 x1. सो इसको ऐसा लिख सकते हैं हमने 0.5433 प्लस हमारा 4.9341 x1. सपोज इट इज इन इक्वेशन नंबर वन, ये क्वेश्चन नंबर वन. तो नेक्स्ट हमने फाइंड आउट करेंगे, नेक्स्ट हमने फाइंड आउट करेंगे एस टू. एस टू हमारा फाइंड आउट करते हैं तो एस टू का वैल्यू हमारा कितना है? एस टू का वैल्यू हमारा सेम फार्मूला एस एफ टू प्लस एक्स टू एच एफ जी टू बाय टी टू. एट हियर X2 एट द एंड ऑफ द कंप्रेशन इज ड्राई. ड्राई माने कितना है? ड्राई इज इक्वल, ड्राई माने X इज इक्वल टू वन रहता है. वेट माने क्या है? X इज इक्वल टू लेस देन वन. सुपर हीटेड माने क्या है? X इज ग्रेटर देन वन, राइट? सो हियर एस एफ टू प्लस एक्स टू इन टू एच एफ जी टू बाई टी टू. सो नाउ वी विल फाइंड आउट द एस एफ टू. एस एफ टू यहाँ पे कितना है? 1.2037. एच एफ जी कितना है? 114.97, राइट? 114.497, सो 1145.97. सो दैट इज 303. सो फर्स्ट वन इज हमारा 1.2307, 1.2307 प्लस एक्स टू इज वन. हमारा एच एफ जी टू हमने कितना बोले? 115.459 बाय 303. 303. So then we will calculate it. Then we will calculate what was the value it will comes. So suppose if you calculate this one, 1145.79 divided by 303 comes कितना आया है हमारा? 3.7814. So ये क्या है? 1.2307. सो 1.2307 प्लस आंसर करें 4.9851. सो दिस इज किलो जॉल्स पर केजी केल्विन. दिस इज किलो जॉल्स पर केजी केल्विन. सो नाउ वी विल फाइंड आउट द, नाउ वी विल फाइंड आउट द वैल्यूज. Now we will find out the, since the entropy at the point 1 is equivalent to S1 is equal to S2. Am I right? S1 is equal to S2. So now put the equation, right? That is equation number 2 karke mante hai, right? So now equating the equation 1 and equation 2. Equating equation 1 and 2. So S1 is equal to kya hai hamara?
एक्स वन इज इक्वल टू 0.443 प्लस 4.9341 एक्स वन। तो हमने यहाँ पे लिखते 0.54 4 4 3 प्लस 4.9341 एक्स वन इज इक्वल टू हमारा कितना आया है एस टू इज इक्वल टू 4.9851 देन 4.9341 इज इक्वल टू 4.9851 माइनस 0.5433 राइट बॉय हमारा कितना है सॉरी माइनस माइनस 0.5443 सो 4.4409 है ना 4.4408 देन 4.9341 एक्स वन फिर एक्स वन इज इक्वल टू 4.4408 बाय 4.9341 यहाँ पे हमने बाय 4.9341 डालेंगे हमारा आ रहा है 0.90 एक्स वन वैल्यू इज 0.90 0.90 तो लेट अस वी विल फाइंड आउट द एंथाल्पीज ऑफ एट वन एच वन एंड एच टू सो एच वन इज इक्वल टू एच एफ वन प्लस एक्स वन इंटू एच एफ जी वन राइट जी वन सिमिलरली एच एफ टू इज इक्वल टू एच एफ टू प्लस एक्स टू इंटू एच एफ जी टू सो वॉट इज एच एफ वन एच एफ वन एंड एच एफ जी वन हम लोग कैलकुलेट करते हैं सो दिट इज टी वन दिस इज एच वन एच एफ दिस इज एच एफ जी 135.37 12.68 तो यहाँ पे वी विल पुट द वैल्यूज हियर 135.37 प्लस एक्स वन इज 0.90 इंटू 12.68 कैलकुलेट इट नेक्स्ट एच एफ टू एच एफ टू हमने देखने से क्या है हमारा 323.08 114.45.97 323.08 प्लस एच एफ टू अंटे वन इट इज 114.97 इफ यू कैलकुलेट द बोथ द थिंग्स इफ यू कैलकुलेट द बोथ So what was the value? It will comes 135.37 plus 0.90 into 129.68. Right? Value comes 1303.28 kilojoules per kg. Right? Kilojoules per kg. Suppose if you find out this one also, 323.08 plus 114.97 is equal to 1469.05. 323.08 plus 114. Sorry, it is a 79. It is a 79 is correct 114.97 okay 114.97 okay 114.79 sorry okay 97 if you take is 97 114.97 plus 323.08 so that is 1469.05 kilojoules per kg. So let us HF3 आपका कितना है So HF3 माने हमारा T3 So यहाँ पे क्या है HF3 माने लिक्विड लाइन का हमारा T3 का पास में हमारा HF कितना है That is 323.08
323.08 हमारा 08 किलो जूल्स पर केजी। सो लेट अस सीओपी इज इक्वल टू हमारा H1 माइनस HF3 बाय H2 माइनस H1। लेट अस पुट द वैल्यूज। H1 इज हमारा कितना है 1303.28 माइनस HF3 इज 323.08 डिवाइडेड बाय H2 इज 496.05 माइनस हमारा H1 वैल्यू कितना था 1303.28। इफ यू मल्टीप्लाई इफ यू डिवाइडिंग बोथ द थिंग्स 1303.28 माइनस 323.08 डिवाइडेड बाय 1469.05 माइनस 1303.28 सो इट विल कम्स 5.91। सीओपी इज 5.91। तो स्टूडेंट्स इस तरीका से हम लोग न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करना है। तो सबसे पहले देख लेते हैं हमने क्या क्या किया। तो सबसे पहले हमने गिवन डेटा को लिखा, यहाँ सीओपी ऑफ द सिस्टम कितना है फाइंड आउट करना है। वी विल ड्रा द टीएस डायग्राम, पीएच डायग्राम। सो पीएच में हमारा स्ट्राइट लाइन नहीं रहता है, थोड़ा इंक्लाइंड करो टाइप का रहता है, जैसे ये करो है इस तरीका से हमारा रहता है। सो वी नो द एंट्रोपी एट पॉइंट वन, S1 इज इक्वल टू S2, S1 इज इक्वल टू SF1 प्लस X1 HFG1 एट बाय T1, दैट इज 0.543 X1 प्लस X1 इंटू 129.7 बाय 263। सो सेम एज वेल एज वी फाइंड आउट द S2 वैल्यूज ऑल्सो हमने फाइंड आउट किया 400। सो अकॉर्डिंग टू द TVS डायग्राम S1 इज इक्वल टू S2। सो बेस्ड ऑन दैट हमने क्या किया, तो 0.543 प्लस 49.371 X1 4.9851। सो इक्वेटिंग द ये दोनों इक्वेटिंग किया, देन वी फाइंड आउट द X1 वैल्यू हमने फाइंड आउट किया। देन H1 इज इक्वल टू HF1 प्लस X1 प्लस HFG1 135.37 प्लस 0.90 इंटू 12.968। तो ये हमारे मल्टीप्लाई का सब कुछ करेंगे तो हमारा वैल्यू आया 1003.28 किलो जूल्स पर केजी केल्विन। देन H2 वैल्यू HF2 प्लस X2 इंटू HFG2 323.08 प्लस 114.797। सो 97 था ये, 97 आपको कन्फ्यूजन ना हो, 97 है। तो 1469.05 HF3 हमने डायरेक्ट 30 डिग्रीज का पास में हमारा H2 वैल्यू HF का वैल्यू जो है हमने लिए। COP इज इक्वल टू H1 माइनस HF3 H2 माइनस H1। सो कैलकुलेट किया वैल्यूज पुट करके 5.91। सो सम न्यूमेरिकल्स में क्या होते हैं, यह डायरेक्ट H1 HFG HG HFG SF SG करके नहीं देते हैं, ऐसे देते हैं टेम्परेचर देगा, लिक्विड देगा, नहीं तो लेटेंट हीट देगा लिक्विड, नहीं तो वेपर कोई भी देगा। एंथाल्पी में लिक्विड बोलने से HF है, वेपर बोलने से HG है, लेटेंट हीट बोलने से HFG मीन्स इसका माइनस इसको करेंगे तो HFG आ जाएगा। राइट, वेपर से लिक्विड जो फेज चेंज जो रहेगा वही ये मेन इंपॉर्टेंट है, वही तो रहता है हमारा, वही लेटेंट हीट है। सो लिक्विड में भी हमारा सेम का है, लिक्विड SF बोलते हैं, वेपर को हमने SG माने एंट्रोपी का है, स्पेसिफिक एंथाल्पी एंट्रोपी माने क्या है, पर केजी में हम लोग कैलकुलेट करने को एंथाल्पी और इसका हम लोग कह सकते हैं। तो स्टूडेंट्स ये न्यूमेरिकल आपको अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। तो हमने और एक न्यूमेरिकल करेंगे सेम हमने ड्राई एट द एंड ऑफ द कंप्रेशन पे, उस पे आपको अच्छे तरीके से समझ में आएगा। तो हमने हर एक साइकिल पे हमने दो दो न्यूमेरिकल करेंगे, उस पे हम लोग ने अच्छे तरीके से हम लोग को समझ में आएगा। तो लेट अस डिस्कस करते हैं, हमने दूसरा न्यूमेरिकल को पास में जाएंगे। तो दूसरा न्यूमेरिकल ये हमारा दिया हुआ है। तो सबसे पहले न्यूमेरिकल को हम लोग पढ़ लेंगे। सो न्यूमेरिकल को पढ़ के अंडरस्टैंड करके हमने नेक्स्ट वाला न्यूमेरिकल में जा सकता है। राइट,
चलिए ये न्यूमेरिकल हम लोग सॉल्व करेंगे। तो ये एट द एंड ऑफ द ड्राई कंप्रेशन का न्यूमेरिकल्स है, ये अच्छे तरीके से आपको समझ में आ जाए। तो स्टूडेंट्स अभी तक इसको चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। अपने जो भी कमेंट्स है अपने डाल सकते हैं, उसमें भी हमने वीडियोस बना सके। राइट राइट। द टेम्परेचर लिमिट्स ऑफ एन अमोनिया रिफ्रिजरेटिंग सिस्टम आर 25 डिग्रीज -10 डिग्रीज इफ द गैस इज ड्राई एट द एंड ऑफ द कंप्रेशन। सो एट द एंड ऑफ द कंप्रेशन इज ड्राई। कैलकुलेट द कोफिशियंट ऑफ परफॉर्मेंस ऑफ द साइकिल एज्यूमिंग देर इज ए नो अंडर कूलिंग, एज्यूमिंग नो अंडर कूलिंग ऑफ द लिक्विड अमोनिया, देर इज नो अंडर कूलिंग ऑफ द लिक्विड अमोनिया। यूज द फॉलोइंग टेबल फॉर द प्रॉपर्टीज ऑफ अमोनिया। सो यहां पे दिया गया, तो यहां पे हमने चेक कर रहे थे टेम्परेचर 25 डिग्रीज दिया -10, पिछले हमने न्यूमेरिकल में दिया 30 डिग्रीज -10 डिग्रीज। नो दे गिवेन 25 डिग्रीज -10 डिग्रीज। लिक्विड हीट का हमारा क्या है 290.9 का 134.357, लेटेंट हीट 116.94, 1297.68। लिक्विड एंट्रोपी कितना है 1.1242 है, 0.5443 है। तो हमने इस न्यूमेरिकल पे, तो यहाँ पे हमने कुछ भी नहीं दिया एच एफ है क्या है। तो पिछले वीडियो में हमने न्यूमेरिकल दिया लिक्विड बोलने से हमारा एच एफ आ जाता है। राइट। लेटेंट हीट, लेटेंट हीट माने हमारा एच एफ जी, वेपर माने एच जी होते हैं, लेटेंट मीनिंग हमने एच एफ जी से डिनोट करते हैं। यह लिक्विड एंट्रोपी इट इज मीन्स एस एफ, इट मीन्स एस एफ। सो चलते, हमने अच्छे तरीके से अभी समझ में आया होगा कौन से एच एफ है, एच एफ जी है, एस एफ है। सो कुछ कुछ बार ने हम लोग ये डेटा भी नहीं देते हैं, लेकिन हम लोग अगर तुम्हारे पास में रिफ्रिजरेटिंग टेबल है उसमें यूज करके करस्पॉन्डिंग वैल्यूज को हमने ट्राई करके ले सकते हैं। तो राइट, अभी हम लोग ने फाइंड आउट कर टेम्परेचर क्या है। पहले टेम्परेचर है T1 -10 डिग्रीज 273, दैट इज 263 केल्विन। नेक्स्ट हमारा T2 25 डिग्रीज +273 कितना हो जाएगा हमारा 79298 केल्विन हो जाएगा। राइट, हमारा 298 केल्विन हो जाएगा। राइट, तो नेक्स्ट हमने पीवी डायग्राम और टीएस डायग्राम को हमने कैलकुलेट करेंगे। पीवी डायग्राम और टीएस डायग्राम को कैलकुलेट करेंगे हम लोग ने, इस पे हमारा कितना आया है चेक करेंगे, हमारा कितना है चेक करेंगे। तो लेट अस पहले ड्रा करते हैं टीएस डायग्राम एंड पीवी डायग्राम। टीएस पीएच डायग्राम। राइट, फर्स्ट एंट्रोपी इज कॉन्स्टेंट हमारा, नेक्स्ट कंडेंसेशन है, एक्सपेंशन है, कंडेंसेशन। नेक्स्ट अगर हमने इसको देखते हैं, सबसे पहले हमारा 1-2 प्रोसेस कंप्रेशन रहेगा, नेक्स्ट कंडेंसेशन रहेगा, नेक्स्ट हमारा एक्सपेंशन रहेगा, ए रहेगा। राइट, 2-1-2-3-4, 1-2-3-4। राइट, 1-2-3-4, 1-2-3-4। राइट, सो लेट अस, इट इज इन अ कंप्रेशन, कंडेंसेशन, एक्सपेंशन, ये ऑपरेशन। सो इस करस्पॉन्डिंग देखे हम T1 इज इक्वल टू T4, दैट इज गिवेन 263, T2 इज इक्वल टू T3, दैट इज गिवेन 298 केल्विन। राइट, सो द करस्पॉन्डिंग दर P1 इज इक्वल टू P4, P2 इज इक्वल टू P3, दिस इज H1, H2, HF3 इज इक्वल टू H4,
जेफ थ्री इज इक्वल टू एच फोर. इट इज एन ए लिक्विड लाइन, इट इज एन ए वेपर लाइन, राइट. सो नाउ वी विल, व्हाट वी हैव टू डू, सॉल्व दिस न्यूमेरिकल. सो सॉल्व दिस न्यूमेरिकल, फर्स्ट वी नो दैट एंट्रोपी एट पॉइंट वन, वी नो दैट एंट्रोपी एट पॉइंट वन फाइंड आउट करो. सो पॉइंट वन में फाइव से फाइंड आउट करेंगे. पिछले न्यूमेरिकल में हमने देखे एस वन इज इक्वल टू एस एफ वन प्लस एक्स वन इंटू एच एफ जी वन बाय टी वन. सो एस एफ वन कितना, एस एफ वन माने ये लेना है, ये सब कुछ वन वैल्यू से, ये हमारा टी वन है, ये हमारा टी टू है, राइट. टी वन करस्पॉन्डिंग हमारा वैल्यू कितना है, 0.5443 प्लस एक्स वन इज अननोन वैल्यू. एच एफ जी वन कितना है, 1297.68. टी वन कितना है, 263. सो 0.5443 प्लस हमने 1297.63 डिवाइडेड बाय हमारा क्या है, 263, 4.9339 एक्स वन. सपोज ये हमारा इक्वेशन वन मान के चलिए. सेम एज यूजुअल एज वी विल डू फॉर द एस टू वैल्यू को भी हमने देखे, एस टू एच एफ टू प्लस एक्स टू इंटू एच एफ जी टू बाय टी टू. सपोज इफ यू एक्स टू यू विल राइट एक्स टू आर डोंट वी डोंट हैव टू राइट टू एक्स टू ऑल्सो बिकॉज ऑफ एट द एंड ऑफ द कंप्रेशन इज ड्राइव मीन्स एक्स टू मीन्स वन. सो एस एफ टू का हमारा वैल्यू कितना है, 1.242. एच एफ जी का वैल्यू 1.66.94. वन पॉइंट हमारा कितना था, 1.1242 प्लस एक्स टू इज वन. एच एफ जी टू इज इक्वल टू हमारा 116.94. टी टू इज इक्वल टू कितना है, यह है ना जी हमारा 298 केल्विन. सो 298 केल्विन. Now we will solve the numerical. We will solve the numerical. 1.1242 plus 1.1242 plus 116.1166.94 divided by 298. 5.0401, right? 5.0401 kilojoules per kg Kelvin, right? Kilojoules per kg Kelvin. So now we will solve the equation. Now equating equation 1 and 2 because of S1 is equal to S2. This is equation number 2. This is the equation number 1. Equation 1 number ko humne likhenge 0.5443 plus hamara 4.9339 x1 is equal to 5.0401. अगर एक्स वन फाइंड आउट करते हम डायरेक्ट लिख देते हैं, पिछले न्यूमेरिकल में हर एक स्टेप वाइज हमने बनाया, इस न्यूमेरिकल में हमने डायरेक्ट बना देते हैं, 339 डिवाइडेड बाय 0.4433. सो यहाँ पे हमारा वैल्यू रखा हुआ है, इसका माइनस 4.9339 डिवाइडेड बाय 0.4443
ये है, इसको माइनस करना है, इसको डिवाइडिंग करना है. सॉरी बाय मिस्टेक आई ड्रा लाइक दिस. सॉरी एस वन इज इक्वल टू 5.0401 माइनस 0.443 बाई 4.9339. बिकॉज ऑफ ड्रेनेज फ्रैक्शन मोस्ट पावर 0.85, 0.9, 0.95 इस तरीका से रहता है. तो हमने डिवाइडिंग करेंगे, तो हमारा कितना वैल्यू आ रहा है, ठीक है, 5.0401 माइनस 0.5443 डिवाइडेड बाय 4.933 0.91. द एक्स वन वैल्यू इज हमारा 0.91. एक्स वन वैल्यू इज 0.91. सो नाउ सॉल्व द फाइंड द H1 वैल्यू एंड देन H2 वैल्यू. H1 वैल्यू फाइंड आउट करने का फॉर्मूला क्या है, H1 प्लस X1 इंटू HFG1 HF2 प्लस X2 इंटू HFG2, राइट. सो नाउ पुट द वैल्यू ऑफ HF1 का वैल्यू कितना है, 135.31. एच एफ जी वैल्यू 1297.68, राइट. पुट द वैल्यूज 135.37 प्लस 0.91 इंटू 1297.68. नेक्स्ट सेम एज वेल एज हम चेक करेंगे एच एफ टू वैल्यू कितना है. एच एफ टू वैल्यू 290.989 प्लस 116.94. 298.9 प्लस हमारा, अगर इसको वन करके मान दे तुम्हारा, अगर रख सकता है x2, अगर नहीं भी रख सकता है वो 11 66.94. सो एच एफ थ्री मने क्या है, एच एफ थ्री मने हमारा पी थ्री का वैल्यू, नहीं तो टी थ्री का वैल्यू, टी थ्री मने टी टू का पास में हमारा एच एफ थ्री का, एच एफ का वैल्यू कितना है, दैट इज 298.9. एच एफ थ्री इज इक्वल टू 298.9 किलो जॉल पर केजी. लेट अस वी विल फाइंड आउट द एच वन एच एफ टू वैल्यूज, एच वन एच एफ टू वैल्यूज. सो फर्स्ट ब्रैकेट ओपन, यहां पे देख सकते हैं 135.37 प्लस 0.91 इंटू 1297.68, ब्रैकेट क्लोज क्लोज 1316.25 किलो जोल पर केजी. नेक्स्ट एच टू वैल्यूज हम फाइंड आउट करेंगे, एच टू वैल्यूज फाइंड आउट करेंगे 298.9 प्लस हमारा वन का मल्टीप्लाई करेगा तो वन ही रहेगा, 11 66.94, ब्रैकेट क्लोज, आंसर है 1465.84 किलो जोल पर केजी, राइट. सो नाउ व्हाट इज द सीओपी, सीओपी इज इक्वल टू एच वन माइनस एच एफ थ्री बाई एच टू माइनस एच वन. विल पुट द वैल्यूज, एच वन वैल्यू कितना है 1316.25 माइनस एच एफ थ्री वैल्यू कितना है 298.9 डिवाइडेड बाय एच टू वैल्यू कितना था 1465.84 माइनस
एच वन वैल्यू कितना है? 1316.25, 1316.25. These are the values. So now we will calculate this total. So 1316.25 -298.9 divided by 1465.84 -1316.25 bracket close, right? 1316.25 -298 bracket close divided by 1416.84 divided by -1316.25. So if you calculate, the answer will come around 6.80. So this is the COP of the system. Yeah, students, ये COP of the system है. तो हमने इस तरीका से एट द एंड ऑफ द कंप्रेशन इज ड्राई बोलने से इस तरीका से हम लोग न्यूमेरिकल को सॉल्व कर सकते हैं. सो लेट अस, हमने फर्स्ट से एक बार रिवीजन करके आपको बता देते हमने क्या क्या किया है. सो सबसे पहले हमने गिवेन डेटा राइट. सो पहले इसमें आइडेंटिफाई कर दिया एच एफ वन क्या है, एच एफ जी क्या है, एस एफ क्या है. सो सबसे पहले न्यूमेरिकल में क्या बोला गया है, ड्राई एट द एंड ऑफ द कंप्रेशन, दिस इज द स्टेटमेंट राइट. ये है हमारा एंड ऑफ द कंप्रेशन इज ड्राई. सो टी वन इज इक्वल टू -10 + 273, दैट इज 263 केल्विन. सो टी टू इज इक्वल टू 25 + 273, 298 केल्विन. सो लेट अस, हमने ड्रा करते हैं टी एस डायग्राम और पी एच डायग्राम हमने ड्रा किया. यहाँ पे देख सकते हैं राइट, यहाँ पे हमने देख सकते हैं टी एस डायग्राम पी एच डायग्राम ड्रा किया. तो फर्स्ट वन इज कंप्रेशन प्रोसेस, नेक्स्ट वन इज कंडेंसेशन, एक्सपेंशन, एवापोरेशन. सो कंप्रेशन प्रोसेस में क्या है हमारा, एस वन इज इक्वल टू एस टू रहता है राइट, एस वन इज इक्वल टू एस टू रहता है. तो ये लिक्विड में हमारा एच वन है एट द बिगिनिंग ऑफ द कंप्रेशन, मे बी इट्स वेट, वी डोंट नो द वैल्यू ऑफ दैट वन. सो बट द एंड ऑफ द कंप्रेशन इज ड्राई, इट्स गिवेन, सो दैट्स व्हाई दे विल टच द वेपर लाइन. सो इट इज एन ए कंडेंसेशन प्रोसेस, इट इज एन ए कंप्रेशन एक्सपेंशन कंडेंसेशन एक्सपेंशन एंड देन एवापोरेशन. सो दो बोथ यू हैव टू ड्रा द डायग्राम्स एंड देन फर्स्ट ऑफ ऑल वी नो दैट एस वन इज इक्वल टू एस टू. सो बेस्ड ऑन दैट वी विल फाइंड आउट द एक्स वन वैल्यू, देन वी विल फाइंड आउट द एच वन इज इक्वल एच वन सी ओ पी वैल्यू बिकॉज ऑफ वी नीड ए एक्स वन वैल्यू ऑल्सो हाउ मच इट इज. सो एस वन इज इक्वल टू एस एफ वन प्लस एक्स वन इन टू एच एफ जी वन बाई टी वन. सो पुट द वैल्यू 0.5443 प्लस एक्स वन 1297.68 वन इक्वेशन बना. इस तरीका से हमारा एक इक्वेशन बना, इस तरीका से हमारा इक्वेशन बना है. वो इक्वेशन को हमने कह सकते हैं इक्वेशन नंबर नेक्स्ट हमने देखेंगे. नेक्स्ट हमारा एस टू इज इक्वल टू एस एफ टू प्लस दैट इज एक्स टू इन टू एच एफ जी टू बाई टी टू वैल्यू. देन 1.1242 ये सारा पुट किया, द वैल्यू केम अराउंड 5.040 किलो जॉल्स पर केजी केल्विन. सो नाउ एस वन इज इक्वल टू एस टू, नाउ आई इक्वेटिंग द दो इक्वेशंस. सो नाउ आई इक्वेटिंग द दो इक्वेशंस आई फाइंड द एक्स वन वैल्यू. द एक्स वन वैल्यू कम्स अराउंड 0.91 राइट, द एक्स वन वैल्यू कम्स 0.91. सो नाउ वी विल फाइंड द एक्स वन वैल्यू. सो एक्स वन वैल्यू फाइंड हो गया. देन एच वन इज इक्वल टू एच एफ वन प्लस एक्स वन इंटू एच एफ जी वन,
दैट इज 1316.25 किलो जूल्स पर केजी, एंड देन एच टू एच एफ टू प्लस एक्स टू इंटू एच एफ जी टू एंड देन पुट द वैल्यूज करस्पॉन्डिंग वैल्यूज द अराउंडली इट विल कम्स 1460.94. सो एच एफ थ्री करस्पॉन्डिंग हमारा टी टू का पास में एच एफ का वैल्यू हमने लेते हैं, वही हमारा 298.9 किलो जूल्स पर केजी. सो सी ओ पी इज इक्वल टू एच वन माइनस एच एफ थ्री बाय एच टू माइनस एच वन. सो 1316.25 माइनस 298.9 146.84 माइनस 1316.25. सो इफ यू फाइंड आउट दिस वैल्यू द सी ओ पी विल कम्स नियरली 6.80, द वैल्यू कम्स 6.80. सो स्टूडेंट्स ये दो न्यूमेरिकल का तो आपको समझ में आया होगा, एट द एंड ऑफ द कंप्रेशन इज अगर ड्राई है तो हमको कैसा करना है. तो स्टूडेंट्स अगर नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे कि हमारा वेट कंप्रेशन एट द एंड ऑफ द कंप्रेशन इज वेट अगर बोलने से उसमें हम लोग को क्या करना है, राइट. तो स्टूडेंट्स इस तरीका से आपका वैल्यूज चेंज कीजिए, आप न्यूमेरिकल करते रहिए, आपका कोई भी गड़बड़ी नहीं होगा. तो पहले हमने एंट्रोपी को एंट्रोपी से हमने एक्स वन फाइंड आउट करेंगे, उसके बाद एक्स वन फाइंड आउट करने के बाद एंथाल्पी हम लोग फाइंड आउट करते हैं स्टूडेंट्स. सो ये आपको ये वीडियो देखने के बाद ड्राई कंप्रेशन का ड्राई एट द एंड ऑफ द कंप्रेशन को न्यूमेरिकल कैसे करना है आपको समझ में आया होगा. सो थैंक यू स्टूडेंट्स.